ये है वीनस फ्लाई ट्रैप, दुनिया का सबसे इंटरेस्टिंग और मांसाहारी प्लांट, जो कि कीड़े मकोड़े छिपकली सब खा जाता है, क्योंकि इसकी पत्तियां दो हिस्सों में खुली होती है। जैसे ही कोई मासूम जानवर इसकी पत्तियों पे बैठता है और इन लाल बालों को टच करता है तो पत्तियां एकदम से बंद हो जाती है और फिर होता है असली खेल शुरू। ये जानवर को जाल में फंसाने के बाद ये प्लांट डाइजेस्टिव फ्लूइड रिलीज करता है, जो जानवर को गलाकर छोटे छोटे पीस कर देता है, जिसे पीकर ये अगले शिकार तक फिर से खुल जाता है।